बदलते मौसम में गलत खान पान करने की वजह से और ठंडी चिकनी चीज़ों का सेवन करने से कई बार खांसी जैसी समस्या का सामना करना पड़ता है। तो आज हम खांसी को ठीक करने के लिए बहुत ही असरदार सरल घरेलू नुस्खे बताएंगे। इन घरेलू नुस्खों का सेवन करके आप अपनी खांसी को आसानी से घर पर ही ठीक कर सकते हैं। दोस्तों नमस्कार, सत्य ही है, सच की जीत घरेलू नुस्खे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों नुस्खे तो बहुत ही अच्छे हैं, लेकिन इन घरेलू नुस्खों के सेवन करने के दौरान तली भुनी खट्टी चीज़ें, केला, दही या कोई भी चिकना पदार्थ सेवन नहीं करना है और फ्रिज में रखी किसी भी चीज़ को नहीं खाना है। पानी ठंडा नहीं पीना है। इस तरह के छोटे छोटे परहेज करके इन घरेलू नुस्खों का आप सेवन करते हैं तो बहुत ही जल्दी खांसी में आपको ज़बरदस्त फ़ायदा देखने को मिलेगा। आइए अब नुस्खे जान लेते हैं। 10 ग्राम अदरक का रस हल्का सा गर्म करें, थोड़ा सा गुनगुना होने पर 10 ग्राम शहद मिलाकर चाट लें। दिन में 2 बार इस नुस्खे का सेवन करने से खांसी में बहुत जल्दी आराम मिलता है। चौथाई चम्मच अजवाइन खाकर ऊपर से गर्म पानी पीने से खांसी में आराम मिलता है। और अगर किसी को रात के समय में ज़्यादा खांसी आती है तो पान के पत्ते में थोड़ी सी अजवाइन डालकर खाने से खांसी में राहत मिलती है। खांसी और सूखी खांसी में काली मिर्च और मिश्री मुंह में रखकर चूसते रहने से गला खुल जाता है। बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा है। 8 भाग अनार के छिलके का पाउडर 1 भाग सेंधा नमक में पानी डालकर छोटी छोटी गोलियां बना लें। एक गोली दिन में 3 बार चूसने से खांसी बहुत ही जल्दी ठीक हो जाती है। बहुत ही टॉप नुस्खा है। आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर 30 ग्राम गुड़ में मिलाकर छोटी छोटी गोलियां बनाकर सुबह शाम चूसने से हर तरह की खांसी में फ़ायदा मिलता है। बहुत ही गजब नुस्खा है। 1 गिलास गुनगुने पानी में नमक और थोड़ी सी हल्दी मिलाकर गरारे करने से खांसी में तुरंत आराम देखने को मिलता है। इस उपाय को दिन में 2-3 बार किया जा सकता है। बहुत ही अच्छा उपाय है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ मेरी आज की जानकारी आपको अच्छी लगेगी। इसी कामना के साथ ईश्वर आपको सुखी और निरोगी रखें। अपना कीमती समय देकर इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हरि ओम तत्सत।